अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल। दोस्तों आज हमारी वीडियो का जो टॉपिक है आपके सामने है। आप देख सकते हैं तस्वीर में कि ये एक चार्जर है जो कि मैंने कबाड़ से 50 रुपये में ख़रीदा है। तो अभी इस पे थोड़ा सा काम करते हैं और देखते हैं कि इसमें क्या चीज़ ख़राब है और उसके बाद इसको रिपेयर करने की हम कोशिश करते हैं। तो ये चार्जर तकरीबन 5-6 एम्पेयर करंट देता है। तो चलते हैं वीडियो की जानब और इसके बेसिक जो कंपोनेंट्स हैं उसको हम बारी बारी चेक कर लेते हैं। तो कैमरे को मैंने स्टैंड पर लगा दिया और उसके बाद मल्टीमीटर पे आपको मैं सारी रीडिंग्स, सारी जो भी इसके बेसिक कंपोनेंट है जो कि सर्किट में हम चेक कर सकते हैं, तो वो हम पहले चेक कर लेते हैं। मीटर को मैंने डायोड पे कर लिया है और बारी बारी हम अब डायोड्स को चेक कर लेते हैं। तो ये डायोड ओके है, ये भी ओके है, ये भी ओके। इसके बाद ये रजिस्टर है, इसको चेक कर लेते हैं, ये भी ओके है। इसके बाद ये डायोड है, इसको चेक कर लेते हैं, ये भी ठीक है। इसके बाद ये आईसी है, इसकी 5 और 7 सप्लाई है, उस पर भी हम ये शॉर्ट दे दिया आपके सामने मीटर पे। 5 और 7 इस आईसी की सप्लाई शॉर्ट आ रही है। इसके बाद ये डायोड चेक कर लेते हैं, ओके है। ये डायोड चेक कर लेते हैं, ये भी ठीक दे रहा है। तो इसके बाद हम ये रजिस्टर है, गेट पर लगी है एफईडी की, इस एफईडी को चेक कर लेते हैं। इस एफईडी को चेक करने के बाद ये गेट है इसका, ये ड्रेन और ये सोर्स है, तो ये एफईडी भी शॉर्ट है। इसके बाद ये डायोड है आउटपुट का, ये भी तकरीबन शॉर्ट ही दे रहा है। हम इसको निकाल के चेक कर लेते हैं। इसके बाद ये आउटपुट का एफईडी है, ये एफईडी बज़ाहिर ठीक दे रहा है। तो अभी मैं काबिलियत को ऑन कर लेता हूँ। ठीक है, काबिलियत मैंने ऑन कर दिया है। तो इस सर्किट में सिंपल सा ही सर्किट है, इसके अंदर जो आईसी लगी हुई है वो है, अभी आप कैमरे में मैं ज़रा आपको दिखा पाऊँ, इसमें लगा है आईसी UC 3845। मैं इसको ज़रा जूम इन करके आपको दिखाता हूँ। ये UC 3843 लगी हुई है और यहाँ पर लगी हुई है LM358 और UC 3843। तो कुछ कंपोनेंट हमें मीटर से चेक कर लिया है, इनको हम निकाल के बारी बारी चेक कर लेते हैं। आईसी भी आपके सामने मैंने चेक किया, आईसी फ़िलहाल शॉर्ट दे रही है, इसको चेक कर लेते हैं और फिर इसको देखते हैं कि इसमें और कंपोनेंट कौन से ख़राब है, तो इसको लगा के चेक कर लेंगे। अभी हमारा कुछ जैसे गर्म नहीं हुआ, इसको थोड़ा टाइम देते हैं। तो मैं इसके हम बाकी चीज़ें ट्रैक चेक कर लेते हैं। बोर्ड के अंदर बताया तो काफ़ी सारी चीज़ें अब पे लग रही है। एफईडी आ गया है बाहर हमारा। ठीक है, इसको साइड करते हैं। इसके बाद आईसी को भी डिसोल्ड कर लेते हैं।
आईसी भी हमारी डिसोल्ड हो चुकी है इसमें। अब इस सर्किट पे मैं दोबारा से मीटर से चेक कर लेते हैं इसमें कोई शॉर्ट सर्किट तो नहीं है। पहले तो हम आईसी को ही चेक कर लेते हैं। ये आईसी इसका 1 और ये 5 और 7 है, ये 5 है और ये 7 है। तो आईसी तो हमारी शॉर्ट है जैसे कि आप देख सकते हैं। इनकी सप्लाई और वो भी वही शॉर्ट हो गई है। टैंक्स होल्ड कर लेते हैं इसको। इसके बाद एफडी को भी मैं आपको चेक करा देता हूँ। ये एफडी बाहर है इसमें से, तो ये भी शॉर्ट है। ये मैं आपको इसका नंबर दिखा देता हूँ। इसका नंबर जो है वो SFM 7N65 है। ठीक है, इसके बाद ये हमारे कंपनी ने जो ख़राब थे वो निकाल दिए हैं। इसके बाद हम इस डायोड को भी चेक कर लेते हैं। ये डायोड है, थोड़ा सा ये भी डाउटफुल था। डायोड भी बाहर आ गया हमारा। इसका नंबर है जी 10-10-10-100 CTP MBR। ठीक है, इसको भी मीटर से चेक कर लेते हैं। डायोड ठीक है हमारा। डायोड को वापस लगाते हैं। ये 10 एम्पेयर का डायोड है, तो ये सप्लाई ऑलमोस्ट 5-6 एम्पेयर तक करंट देती है। तो इसको मैं दोबारा सोल्व कर देता हूँ। डायोड को सोल्व कर दिया। अब जो बाकी कंपोनेंट्स हैं इसके, ये ठीक है। इसके अंदर ये जेनर डायोड वगैरह इसके ये ठीक हो गए हैं। तो भी मैं सिर्फ इसकी आईसी लगा लेते हैं और एफईटी, ये दो चीज़ें कंपोनेंट्स इसके ख़राब निकले हैं। ये रजिस्टर ओके है, ठीक है। तो इसको फिर पावर करते हैं। तो दोस्तों अब तकरीबन इसके दोनों जो कंपोनेंट ख़राब थे आईसी और एफईटी वो मैंने चेंज कर दिए। तो अभी देखते हैं कि कंडीशन क्या है। मैंने अभी इसके साथ लोड भी कनेक्ट कर दिया, ये 2 बल्ब लगा दिए और इसके साथ हमने मैंने क्लैम्प मीटर भी अटैच कर दिया। तो इसको ऑन करके देख लेते हैं। तो आप देख सकते हैं कि तकरीबन 4 एम्पेयर करंट अभी ड्रा हो रहे हैं और ये सप्लाई ऑन हो चुकी है। मैं इसको कैमरा पीछे आपको दिखाता हूँ। तो दोबारा पावर अप करते हैं इसको। तो ये थी आज की वीडियो दोस्तों। अगर पसंद आई है तो
लाइक शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा, और नेक्स्ट आने वाली वीडियो को जल्द से जल्द देखने के लिए चैनल बेल आइकन को भी प्रेस कर दें। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में इंशाअल्लाह। अल्लाह हाफिज़।